सो हेलो गाइस, आज हमारे पास एक छोटा सा एम्पलीफायर है जो कि 15 प्लस 15 वोल्ट आउटपुट निकालता है। ऐसा इस पे लिखा हुआ है और इसको हम टेस्ट करने वाले हैं ब्लूटूथ मॉड्यूल से। और ये जो मॉडल है मैं आपको बता देता हूँ, यह है TPA 3110 एम्पलीफायर है। इसको हम आज टेस्ट करने वाले हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं दो स्पीकर। सो वैसे तो इस स्पीकर के ऊपर लिखा हुआ है, मैं बता देता हूँ 20 वाट, बट एक्चुअल में 20 वाट का नहीं है। तो ये दो स्पीकर हम यूज़ करेंगे इसको टेस्ट करने के लिए। तो चलिए फटाफट से हम कनेक्शन करते हैं, उसको टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें इस स्पीकर में हम कनेक्शन देते हैं, वायर ऐड करते हैं, फिर इसके बाद हम इसको कनेक्ट करेंगे। सो इस वायरिंग करते टाइम हमेशा आपको प्लस माइनस का ध्यान रखना है। वायरिंग करेंगे, इसमें कनेक्ट करेंगे। सो इसके ये कनेक्टर हैं, अब हम इसमें कनेक्टर कनेक्ट करते हैं। और ये बैटरी का कनेक्टर है जो कि यहाँ पे कनेक्ट होगा। ऐसा मेरे पास एक और अच्छी क्वालिटी का ब्लूटूथ मॉड्यूल भी है, वो मैं किसी और वीडियो में दिखाऊंगा। ओके, तो गाइस इसके कनेक्शन हमें इसमें करना है और फिर देखते हैं। सो इसकी वायरिंग अभी हम करते हैं। तो इसमें आपको अच्छे से मार्किंग देखना है कौन सा वायर कहाँ कनेक्ट करना है, ठीक है। सो इसमें जो फर्स्ट वाला जो वायर है वो हम एल में कनेक्ट करेंगे, ये वाला। और जो सेकंड वाला वायर है वो हम ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे और फिर लास्ट वाला जो है वो आर में कनेक्ट करेंगे। सो गाइस ये कनेक्शन मैंने कर दिया है पूरा। एक्स्ट्रा वायर को कट करते हैं। ओके, तो ये कनेक्शन पूरा हो गया है। इसके बाद हमें स्पीकर का भी कनेक्शन करना है। तो स्पीकर का कनेक्शन हम यहाँ पे करेंगे। तो इसमें भी लेफ़्ट और राइट दोनों चीज़ें देखकर हमें कनेक्शन करना है, जैसे कि इसमें। तो इनका कनेक्शन पूरा हो गया, एक्स्ट्रा वायर को कट कर देते हैं। तो ये कनेक्शन पूरा हो गया है। अब हमें इसमें बैटरी का कनेक्शन करना है। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं इस कनेक्टर को यूज़ करते हैं। तो इस कनेक्टर का जो हम कनेक्शन करेंगे उसमें डायरेक्टली करेंगे। इसके बाद इसको हम 15 वोल्ट देंगे। उसके लिए हम एक ट्रांजिस्टर यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले इसका कनेक्शन करते हैं। तो प्लस को प्लस में लगाना है, माइनस को माइनस में लगाना है। ये इसमें हम करंट कैसे देंगे, इसमें हम 5 वोल्ट चाहिए पड़ेगा इसको ऑपरेट करने के लिए। तो इसमें 5 वोल्ट हम कैसे देंगे, तो चलिए देखते हैं। सो गाइस इसके लिए है हमारे पास ये ट्रांजिस्टर, आप देख सकते हैं। तो ये ट्रांजिस्टर है 7805 7805, ये ट्रांजिस्टर है। अभी जो बीच वाला जो वायर है वो ग्राउंड का वायर है। तो इसके ग्राउंड को हम इसी में कनेक्ट करेंगे।
अब इसमें हमें 5 वोल्ट मिलना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले ये जो वायर है इसके ग्राउंड को हम इसके ग्राउंड पे लेंगे यहाँ पे। तो इसमें कुछ इशू नहीं है, आप डायरेक्ट भी ले सकते हो, बट मैं यहाँ से ले रहा हूँ। तो ये वाला वायर जो है ये वो ग्राउंड का है, इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ। इसमें कनेक्ट कर देते हैं। एक बार इससे पहले एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं। अगर आपको मल्टीमीटर दिख रहा है, मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ। अगर आपको मल्टीमीटर दिख रहा है तो आपको इसमें 5 वोल्ट आउटपुट दिखेगा। तो देखिए ये आउटपुट की पिन है और ये इसको मैं ग्राउंड से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे आपको 5.03 वोल्टेज दिख रहा है, जो कि सही है। तो हम भी क्या करना है, अभी के लिए हम इसको यहाँ से कनेक्ट कर देते हैं। ये कनेक्ट करने के बाद देखिए आप इसमें लाइन आ गई है, ठीक है। ब्लूटूथ मोड। अभी ये करंट में ब्लूटूथ मोड में है। तो चलिए मोबाइल को कनेक्ट करते हैं और कुछ इसमें बजाकर देखते हैं कि कैसा साउंड आ रहा है। तो करते हैं कनेक्ट। तो मैंने इसको कनेक्ट कर लिया। अभी मैं कोई सॉन्ग प्ले करके देखता हूँ। एक चीज़ का ध्यान रखना होता है, अब मैं आपको बताता हूँ। अगर आप कभी भी स्पीकर अच्छी क्वालिटी का लोगे, देखिए मैंने वॉल्यूम फुल कर रखी है और साउंड आपके साथ है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. वही साउंड काफ़ी अच्छा है। और एक चीज़ और मैं बताता हूँ आपको, शायद बहुत सारे वीडियो इस मॉड्यूल के मिल जाएंगे। जो स्पीकर वो यूज़ करते हैं वो क्वालिटी उनकी बहुत ही लो होती है। अगर अच्छी क्वालिटी के स्पीकर यूज़ करते हैं तो साउंड बढ़िया आता है, साउंड फटता नहीं है। ये छोटा एम्पलीफायर है बट साउंड बहुत अच्छा आ रहा है। अच्छे से मतलब कि मैं कहूँगा कि अबव एवरेज है, एक्सीलेंट नहीं कहूँगा, बट फिर भी अच्छा है। इसका यूज़ आप ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह बनाने में कर सकते हैं। गाइस प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।